Very good morning to all of you. I welcome you for the today's online class. In the previous period, we have started our poem, Come Out With Me. Okay, this is a very simple and small worded poem. In the previous period, we have studied. Explanation we have completed. So today we are going to ahead with our textbook exercise. Okay, so all of you open your books and see page number 13. Page number 13 we have to start today. Okay, so all of you open your books and see page number 13. Page number 13 you have to see. True or false? Question A. Question A, true or false? We have to start. Right? Now see, related to this poem, here 6 sentences are given. And that we have to identify whether the given statement is true or false. So, in the previous period only I have told you, you read this poem one time at home and you try to guess whether the given statement is true or false. Now, if you have read this poem and you have tried, you can check your answer. Now, I am going to tell you. So, first number you see. The sun shines on the river and on the hill. This is the first statement. This statement is true or false? The sun shines on the river and on the hill. True or false? देखो आप ये जो statement है, first line में ही आपको मिलेगा, right? First line, if you read the poem, you will come to know whether the given statement is true or false. देखो first line क्या दिए? There is a sun on the river and sun on the hill, right? So यहाँ पर भी दिया इस sentence में the sun shines on the river and on the hill means this statement is true. Okay, like that you have to find. You also write with me. Okay, first statement is true. Second, you have to write the correct spelling. Okay, T R U E. Okay. Nicely with your pencil you have to write. I have already told you that whenever you is your English class or any other class, you should be ready with your pencil, eraser, textbook, notebook. Okay, you should be ready. Now see second, there are 5 new puppies on the farm. Farm jab wo boy bahar jata hai outside, he saw 5 new puppies. This statement true or false? If you see the poem, third line देखना है poem की, उसमें आपको ये मिलेगा. Third line में क्या दिया है देखो, there is 8 new puppies, right? वहाँ पर 8 new puppies दिए, और इधर statement में क्या दिया है, there are 5 puppies. Means second number statement is false, okay? ऐसा आपको find करना रहता है. Now second number, yalse. कंप्लीट स्पेलिंग ही हाउ टू राइट. सम स्टूडेंट्स क्या करते हैं, सिर्फ यप लिख देते हैं, सब ट्रू लिख देते हैं. यू हाउ टू राइट द स्पेलिंग, कंप्लीट स्पेलिंग, यप ए एल एस एन, करेक्ट स्पेलिंग यू राइट. नाउ थर्ड नंबर, थर्ड नंबर यू सी, द चाइल्ड मेट अ पायलट. चाइल्ड पायलट को मिलता है क्या? देखो आप पोएम की फोर्थ नंबर लाइन यू हाउ टू सी. If you read the 4 number line, you will come to know whether this statement, the given statement is true or false. See, and I saw a old sailor. वहाँ पर क्या दिया है? Sailor. और जब मैं poem explain कर रहा था, that time I have told you the meaning of the sailor. Sailor means a person who works on a ship, right? So और यहाँ पर क्या दिया है? Pilot. The child met a pilot, right? So third number false. Poem में sailor आया है, pilot आया है क्या? No. So third number statement is false. F A L S E. Now four number. Four number you have to see. No one plays with the child because they are busy. No one plays with the child because they are busy. This statement true or false? It is very very simple. ये poem ही उससे related है. The small boy means the poet A. Milne arise question that no one is play with him, that's why he is feeling lonely.
Okay. Mean the see the four number sentence is true. Okay. T R U E true. Now five number you see. There is a water wheel under the mill. There is a water wheel under the mill. This statement true or false? True. Okay. देखो वहां पर ये कहां पर मिलेगा आपको? थर्ड स्टैंडर्ड में ये सेंटेंस मिलेगा. देखो थर्ड स्टैंडर्ड में आपको यहां पर थर्ड लाइन यू हैव टू सी, सेकंड लाइन, थर्ड लाइन. देखो क्या दिया है पोएम में, देयर इज अ डार्क रेड वाटर व्हील अंडर द मिल. मींस दिस फाइव नंबर सेंटेंस, देयर इज अ वाटर व्हील अंडर द मिल, इट इज ट्रू. ओके, दैट यू हैव टू सी. True, T-R-U-E. And last six number. The child is happy because he is called little darling. See in this poem the child is happy or nervous? इस poem में जो poet दिया है, he is happy or nervous? When I was explaining the poem in the previous period, I have told you that in this poem the boy is very sad. बिकॉज उसके साथ कोई खेलता नहीं है. अगर आपके साथ भी कोई खेलता नहीं है, इफ नो वन प्लेज विथ यू, यू ऑल्सो फील लोनली एंड यू ऑल्सो फील सैड, राइट? और यहाँ पर स्टेटमेंट में क्या दिया है, द चाइल्ड इज हैप्पी. सो मीन्स सिक्स नंबर सेंटेंस इज फॉल्स. ओके, दिस यू हैव टू रिमेंबर. आई एम टेलिंग यू इन डिटेल. ओके, एंड यू ऑल्सो स्टडी एट होम, राइट? अगेन वन टाइम चेक यूर आंसर्स. First number true, second number false, third number also false, four number true, five number statement is true, and six number false. So this you have to write in your textbook. आपको मेरे साथ जब मैं बताता हूँ, that time you have to write. Okay? You आपको सिर्फ ये सुनना नहीं है, सिर्फ देखना नहीं है, you have to write also. Okay? You have to write also. This you have to remember, right? So now see here, question number A we have completed, true or false. Now we will go ahead with our next point, play with words. Play with words. This is very important and very very interesting. On the same page number 13 you have to see. मैंने आपको पहले ही कहा है कि आपके पास टेक्स्टबुक चाहिए जब आप क्लास करते हैं, राइट? यू शुड हैव अ बुक विथ यू. नाउ सी वी विल सी प्ले विथ वर्ड्स. प्ले विथ वर्ड्स. नाउ इन दिस प्ले विथ वर्ड्स वी विल लर्न अबाउट द होमोफोन. ओके, होमोफोन्स. सो फर्स्ट आई वुड लाइक टू टेल यू दैट what are homophones in English language. Okay, because this is very very important. आपको ये याद रखना है. And you have to find the more words. Okay, homophones. Today what we will learn? Homophones. H-O-M-O H-O-N-E-S homophones. I will tell you in detail. Okay, मैं इसके बारे में आपको बहुत बताने वाला हूँ. You listen me. Now see, in English language there are many words, okay, that have the same sound rahta hai, pronunciation same, but spelling different and meaning different. They are called homophones. Main aapko ek example dunga, okay, us par se aapko bahut easy jayega ye samajhne mein, right? और आपकी बुक में भी एक एग्जाम्पल दिया है. वो देखो एग्जाम्पल, यस यू एन, यू ऑल नो यस यू एन सन मीन्स सूरज, जिसे हम बोलते हैं सूर्य, जिसे बोलते हैं, राइट? यस यू एन सन, इसका प्रोनाउंसिएशन क्या है? सन. स्पेलिंग यस यू एन. नाउ वन मोर वर्ड इज देयर इन इंग्लिश,
जिसका प्रोनाउंसिएशन सेम है बट स्पेलिंग डिफरेंट है, मीनिंग यस ओ एन, यस ओ एन। सी दोनों का भी जो प्रोनाउंसिएशन है साउंड सेम, सन सन, बट स्पेलिंग डिफरेंट। देखो इसका सन एस यू एन, इसका स्पेलिंग है एस ओ एन, और मीनिंग आल्सो डिफरेंट। ये सन का मीनिंग सूरज, सूर्य जिसे बोलते हैं आप, और एस ओ एन सन मीन्स जिसे हम, फॉर एग्जाम्पल यू आर द सन ऑफ योर फादर, जिसे हम लड़का बोलते हैं, राइट वो। सो हियर सन, दिस पेयर सन सन, दिस इज वन ऑफ द पेयर ऑफ होमोफोन्स, राइट, दिस इज अ होमोफोन्स। सो स्पेलिंग डिफरेंट, मीनिंग डिफरेंट, बट प्रोनाउंसिएशन साउंड सेम। सो दैट्स वाई दिस वर्ड्स कॉल्स दिस पेयर, दिस वर्ड पेयर होमोफोन्स, यू हैव टू रिमेम्बर। ऐसे बहुत सारे वर्ड्स हैं इंग्लिश में, राइट, दैट यू हैव टू सी। एंड रिलेटेड टू दिस हियर क्वेश्चन नंबर बी इज देयर, दैट वी विल सी नाउ। क्वेश्चन नंबर बी, यू हैव टू राइट विथ मी, ओके, आई एम टेलिंग यू इन डिटेल। क्वेश्चन नंबर बी, सी हाउ मेनी वर्ड्स आर गिवन, सिक्स, वन बाय वन वी विल सी। फर्स्ट आई विल राइट द वर्ड एस ई ए, एस ई ए सी। नाउ यू ऑल नो द मीनिंग ऑफ द सी, आपने आपके अदर सब्जेक्ट में यूएस ने भी पढ़ा होगा। सी मीन्स जिसे आप समंदर बोलते हैं, राइट, एंड वन मोर वर्ड इज देयर दैट साउंड द सेम, दैट प्रोनाउंस सेम इन इंग्लिश, वेरी सिंपल, यस डबल ई, यस डबल ई। देखो दिस इज अ पेयर ऑफ होमोफोन्स, यस ई ए सी, यस डबल ई सी, राइट। सो दिस वर्ड यू हैव टू राइट इन योर बुक, आपको यस ई ए सी प्रिंटेड दिया है और एक होमोफोन्स लिखने के लिए कहा है उसको, सो हियर होमोफोन इज यस डबल ई सी, यस डबल ई सी मीन्स देखना, ओके। नाउ सेकंड नंबर एट, या जीएसटी, या जीएसटी, एट, एट इज वन ऑफ द मैथ्स नंबर, सेवन के बाद जो आता है एट, राइट, या जीएसटी एट, एक क्या है, मैथ्स का नंबर है। वन मोर वर्ड इज देयर इन इंग्लिश लैंग्वेज दैट साउंड सेम बट स्पेलिंग डिफरेंट एंड मीनिंग डिफरेंट, विच वर्ड, ए टी ई, ए टी ई, एट, एट मीन्स खा लिया, राइट, इट का पास्ट टेंस है एट इन इंग्लिश लैंग्वेज, ओके, इट इज अ वर्ब आल्सो, सो दिस यू हैव टू रिमेम्बर। नाउ थर्ड, थर्ड वर्ड्स यू सी इन योर बुक, डियर, डी ई ए आर, डियर दिया है आपको, यू सी इन योर बुक, ओके, यू हैव टू सी। डियर मीन्स फॉर एग्जाम्पल हम लिखते हैं माई डियर फ्रेंड, माई डियर फादर, माई डियर सिस्टर, माई डियर ब्रदर, ये वो डियर है, डी ई ए आर, राइट। वन मोर डियर इज देयर, और एक एनिमल का नेम है, आई थिंक यू ऑल नो दिस, आपको ये आना चाहिए ये वर्ड का, राइट, डियर एक एनिमल भैया, मैंने आपको क्लूज दिया है, यू थिंक फाइव सेकंड यू थिंक, ओके, एंड यू ट्राई, आई विल ऑल्सो टेल डियर, ओके, डी डबल ई आर, डियर, डियर इज वन ऑफ द एनिमल जिसे आप हिरन बोलते, डी डबल ई आर। सी यहां पर क्या दिया है, साउंड सेम बट स्पेलिंग डिफरेंट एंड मीनिंग डिफरेंट, दिस यू हैव टू रिमेम्बर। नाउ फोर नंबर, वेदर, डब्ल्यू एच ई टी एच ई आर, डब्ल्यू एच ई टी एच ई आर, दिस वर्ड ऑलरेडी प्रिंटेड, इट इज गिवन। वन मोर वेदर इज देयर, डब्ल्यू ई ए टी एच ई आर, डब्ल्यू ई ए टी एच ई आर, ओके, स्पेलिंग यू हैव टू सी नाइसली। नाउ फाइव नंबर, वीक, डब्ल्यू डब्ल ई के, वीक, वन मोर वीक इज देयर इन इंग्लिश लैंग्वेज, सी
सेवन डेज को हम वीक बोलते हैं, राइट, संडे मंडे ट्यूजडे वेडनेसडे थर्सडे फ्राइडे सैटरडे, राइट, जो सेवन डेज का पीरियड रहता है उसे हम वीक बोलते हैं. वन मोर वीक इज देयर, डब्ल्यू ई ए के, वीक मीन्स हम बोलते हैं बहुत पतला, राइट, डब्ल्यू ई ए के, राइट. सो दिस इज अ होमोफोन पेयर. एंड नाउ लास्ट वर्ड, लास्ट वर्ड यू सी ब्रेक, बी आर ई ए के, बी आर ई ए के, ब्रेक. आपके गाड़ी को ब्रेक रहते हैं, साइकिल को ब्रेक रहते हैं, राइट. आपको जब रेगुलर स्कूल रहती है दैट टाइम आपको एक ब्रेक रहता है, टू पीरियड्स थ्री पीरियड्स के बाद, राइट. एंड वन मोर ब्रेक इज देयर, बी आर ए के ई, राइट, बी आर ए के ई. एक ब्रेक का मीनिंग है टूटना, उठना, राइट. सो दीज आर द होमोफोन्स इन इंग्लिश लैंग्वेज. अगेन वन टाइम चेक, यू कैन टेक द स्क्रीनशॉट एंड देन यू कैन राइट, ओके. यू हैव टू राइट विथ मी, यू हैव टू रिमेंबर दिस, ओके. अगेन आई विल टेल यू, देखो सी एस ए, इसका जो होमोफोन पेयर है एस डबल ई. सेकंड नंबर सी एट, ये है जी एस टी. आपके वर्ड्स आपके बुक्स में ये जो लेफ्ट साइड वर्ड्स दिए ऑलरेडी प्रिंटेड दिए, इन फ्रंट ऑफ दिस वर्ड डैश इज गिवन और ये वर्ड्स आपको लिखने हैं, राइट. सो यू हैव टू राइट इन योर बुक. नाउ सी सेकंड नंबर एट, ये है जी एस टी, इसका जो होमोफोन पेयर है ए टी ई. नाउ थर्ड नंबर देखो डी ई आर, डियर, डियर होमोफोन डी डबल ई आर. यू हैव टू लिसन मी एंड यू हैव टू राइट, ओके. आपको देखना भी है और आपको लिखना भी है, राइट, दिस यू हैव टू रिमेंबर. फोर नंबर देखो वेदर, डब्ल्यू एच ई टी एच ई आर दिया आपको प्रिंटेड बुक में, होमोफोन पेयर डब्ल्यू ई ए टी एच ई आर. एंड फाइव नंबर डब्ल्यू डबल ई के दिया है, उसका होमोफोन पेयर डब्ल्यू ई ए के. एंड लास्ट वर्ड सी ब्रेक, बी आर ई ए के प्रिंटेड इट इज गिवन, हियर होमोफोन पेयर दिया है बी आर ए के. सो व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू रीड दिस वर्ड्स वन टाइम टू टाइम एंड यू फाइंड मोर वर्ड्स लाइक दैट, ओके. सिर्फ आपको तो बुक में सिक्स ही वर्ड्स दिए, देर आर सो मेनी वर्ड्स. इफ यू ट्राई टू फाइंड यू विल गेट मोर इंटरेस्ट, आपको बहुत वर्ड्स पता चलेंगे, राइट. सो यू हैव टू स्टडी दिस. सो आज हमने क्या क्या देखा है, क्वेश्चन नंबर ए ट्रू और फॉल्स एंड क्वेश्चन नंबर बी होमोफोन पेयर्स वी हैव स्टडीड, राइट. सो व्हाट यू हैव टू डू टुडे, यू हैव टू रीड दिस पोयम एंड यू हैव टू रीड ट्रू और फॉल्स, यू हैव टू लर्न. आपको ये ट्रू और फॉल्स लर्न करना है, ओके. एंड नेक्स्ट पीरियड व्हाट वी विल स्टडी, ग्रामर फन, ओके. ग्रामर वी विल टेक इन द सेपरेट पीरियड, ग्रामर इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, राइट. सो नेक्स्ट पीरियड यू शुड बी रेडी विथ योर टेक्स्ट बुक, राइट. एंड नेक्स्ट पीरियड वी विल स्टडी अबाउट फ्रेज एंड क्वेश्चन टैग्स. ये दोनों भी पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, सो वी विल टेक इट इन द सेपरेट पीरियड, ओके. सो नाउ टुडे आई विल टेक यूर लीव. थैंक यू, हैव अ नाइस डे, बाय बाय.